हेलो गाइस, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे चैनल में। और आज हम बनाएंगे टेस्ट्यूब वोल्केनो, और उसे बेबी वोल्केनो भी बोलते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। और आप भूल गए हो सब्सक्राइब करना, तो मैं आपको याद दिलाता हूँ कि अभी जाकर आप सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सो एट द लास्ट लेट्स बिगिन। बनाने के लिए चाहिए हमें ये टेस्ट्यूब। नाम से ही पता चलता है कि टेस्ट्यूब तो चाहिए होगी। और इसके साथ में मैं लूँगा ये क्लिप, और आप किसी भी टेस्ट्यूब होल्डर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यूज़ कर रहा हूँ ये क्लिप, इसे रखते हैं साइड में। और आपको जलाने के लिए चाहिए पेट्रोल मीन्स कॉटन मीन्स मैचस्टिक्स और मैचस्टिक्स को जलाने के लिए चाहिए कैंडल। नहीं, उल्टा बोला, कैंडल को जलाने के लिए चाहिए मैचस्टिक्स। तो ये कैंडल, और फिर गाय का शुद्ध देसी दूध। नहीं, ये भैंस का दूध है। भैंस का दूध, मजाक कर रहा हूँ, ये सिंपल अमूल का दूध है। और हमें चाहिए टर्मरिक पाउडर, हल्दी चाहिए, हल्दी। और हमें चाहिए NaCl यानी कि सोडियम क्लोराइड। ये आपको किसी भी जगह पर नहीं मिलेगा सिवाय आपके घर पे। देख सकते हैं, यह सिंपल ही नमक है। चक्के दिखता हूँ, बहुत ही खारा है। और एट द लास्ट ये मेन चीज़, जिससे हमारी ये सरफेस बिगड़ेगी नहीं। तो ये हमारी मेन चीज़ आ गई। और सबसे पहले हम इसे जलाएंगे। इसे जला दी, अब हम इसे जलाएंगे। और ये मैं इसे जला रहा हूँ, और ये पता नहीं क्यों नहीं जल रही। जली। तो ये जल गया। और हमें लेनी है एक टेस्ट्यूब। सो मैं इसे साइड में रख देता हूँ और सिंपली गाय का दूध लेता हूँ। मुझे नहीं चाहिए। सो ये है अमूल का शक्ति दूध। और ज़्यादा। बस फ्रेंड्स, इतने से काफ़ी होगा। तो सर अब इसे साइड में रखते हैं। और दो मेन चीज़ मैं भूल गया हूँ। ये है विनेगर, जिसे मैंने CO2 बनाने के लिए यूज़ किया था। और ये भी बेकिंग सोडा, जिसे भी मैंने CO2 बनाने के लिए यूज़ किया था। सो ये दोनों भी हमें चाहिए। तो अब पहले इसको बॉईल करना है, तो हम बॉईल करेंगे। सो गाइस, देख सकते हैं आप, ये बॉईल होना शुरू हो गया है। सो गाइस, ये एक बार बॉईल हो जाए तो इसे साइड में रख दीजिए, फेंक दीजिए। फेंकना नहीं है, साइड में रखना है। और उसके बाद चम्मच तो भूल ही गया। रुकिए, अभी मैं चम्मच लेके आता हूँ। चम्मच। अब करना क्या है, सिंपली हमें ये टर्मरिक पाउडर यानी कि हल्दी को अपने फेस पे लगाना है। मजाक कर रहा हूँ, फेस पे नहीं, हमें इसके अंदर डालना है। और हल्दी वाला दूध रेडी हो जाएगा और इसे पी जाना है। मैं भी कैसे बहकी बातें कर रहा हूँ। और हमें थोड़ा सा, इतना सा नमक डालना है। इतना सा बहुत होगा, इतना सा नमक। और इसे फिर से बॉईल करना है। तो आप आवाज़ सुन सकते हैं, देखिए बॉईल होने की आवाज़ आ रही है।
गाइस आपको इसे बॉईल करते जाना है तब तक ये बॉईल ना हो जाए। और जब ये थोड़ा थोड़ा सा बॉईल करने लगे तो आपको उसमें बेकिंग सोडा डालना है। तो मैं इसमें बेकिंग सोडा डालता हूँ, इसका बहुत ज़्यादा काफ़ी होगा। और ये उबल रहा है, बॉईल हो रहा है ये। और ये आप देख सकते हैं बॉईल हो रहा है। बस जब ये इसका जो फ्रूट कहते हैं, जो उसकी झाग है वो इधर तक आ जाए तो आपको स्टॉप कर देना है। और उसके बाद क्या करना है, ये विनेगर पीना है, जब कर रहा हूँ पीना नहीं है, इसमें डालना है। मेरा मजाक आप माइंड में मत ले लेना। तो ये इतना से ढक्कन भरना है हमें और फिर से इसे बॉईल करना है। और बॉईल करने के बाद ये जब इसका फ्रूट ऊपर तक आ जाए तब इसमें ये फटाक से ऐसे डाल देने। सो गाइस देख सकते हैं आप, ये हमारा वोल्केनो तैयार है। बहुत ही झाग की है इसने, सब कुछ साफ करना पड़ेगा। और ये आप देख सकते हैं, अब लास्ट में ये रेड कलर का निकल रहा है। सो आप रेड कलर का पहले से भी कर सकते हैं। सो उसमें करना क्या है, सिर्फ आपको बेकिंग सोडा ज़्यादा डालनी है। सो अभी हम मारते हैं फूक कैंडल को। सो ये हो गई है जल के राख, और हम भी जल के राख नहीं होंगे। हम भी मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। सो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब टू आवर चैनल।